ਨਮਸ਼ਿਆ ਸਰਗਰਮੀਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਵਾਸਤੇ ਪਰਦੇਸੀ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਹਾਰਦਿਕ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਤੇ ਪੇਸ਼ ਆ ਜਲਾਸ਼ੀਲ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਨਾ ਸਵਾਗਤ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਸਰਗਰਮੀਆਂ। बोलिए गुरुदेव भगवान की जय आज बहुत ही पावन दिन है अक्षय तृतीया अक्षय तृतीय के दिन किया हुआ दान अक्षय होता है ऐसा शास्त्रों में वर्णन है दूसरा आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करते हैं उसके लिए कोई भी मुहूर्त देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि अक्षय तृतीय का दिन स्वयं सिद्ध मुहूर्त है जो भी आज दान करेंगे किसी के किसी के लिए अन्न की सेवा है गौ माता के लिए चारे की सेवा है या किसी भी जरूरत को किसी की पूरा करते हैं तो वो दान आपका अक्षय हो जाएगा अक्षय का अर्थ है जिसका क्षय नाश कभी नहीं होता तो आज का दिन विशेष है दान करने के लिए विश्वास सेवा सोसाइटी शहर जिसके सभी मेंबर यहाँ उपस्थित हैं पिछले नौ वर्षों से राशन सेवा और अनेक प्रकार के सेवा कार्य मेंबरों की नेक कमाई के सहयोग से किए जाते हैं इसी कड़ी में आज मंदिर शिवधाम नेहरू गेट में पंद्रह जरूरतमंद परिवारों को राशन सहायता दी जा रही है हर महीने ये राशन सहायता इसी मंदिर में की जाती है और मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये जो राशन सेवा है हमारे मंडल के जितने भी सोसाइटी के मेंबर हैं उनके अंथक प्रयास से होता है इस सोसाइटी में जो राशन सेवा या अन्य प्रकार की सेवाएं हैं उसके लिए हम कोई चंदा इकट्ठा नहीं करते हमारे जो मेंबर बैठे हैं आज हमारे बीच में श्रीमती किरण चांदला जी और श्रीमती कमल सोडी जी नेहा पार्लर और श्री बहादुर चंद अरोड़ा जी समाज सेवक श्री विजय छावड़ा जी हाँ एडवोकेट जो हमारी सोसाइटी के ये भी सीनियर वाइस है श्री कमल चा कमलजीत चांदला जी वाइस प्रेसिडेंट और मंडित यहाँ इस मंदिर के पंडित जी श्री अशोक जी और अन्य जितने भी मेम्बर हैं सभी अपनी महीने भर की फिक्स सेवा जो है वो देते हैं उसी से राशन सेवा होती है आप सभी शहरवासियों से भी निवेदन है इस सेवा कार्य को और आगे बढ़ाने के लिए आप भी आगे आएं आप भी अपना कंट्रीब्यूशन करें विश्वास सेवा सोसाइटी के साथ जुड़े आज उपस्थित सभी मेंबरों और विशेष अतिथि श्रीमती किरण चांदला जी और कमल सोडी जी बहादुर चंद अरोड़ा जी इन सभी का मैं हार्दिक धन्यवाद करता हूँ स्वागत करता हूँ निवेदन करूँगा समाज सेवक श्री बहादुर चंद अरोड़ा जी से वो भी दो शब्द इस सेवा के कार्य में कहेंगे धन्यवाद आज शहर विश्वास सेवा सोसाइटी जो लग तो, लगभग नौ दस साल तो यह काम कर रही है और बहुत ही ये सलांघा जो काम है सब तो व्डा जरा अन्नदान है और गरीबा से जो साजे ए, ए लोग है उन्होंने सहायता सब तो जी हैुन सहायता है और मैं अपने भतीजे बत्रा जी से भी ये आशीर्वाद भी देता हूँ और कामना करता हूँ कि मेरे बत्रा जी इसी तरह बढ़ चढ़ के काम करते रहे और आगे बढ़ते रहे हम इनके साथ हैं जो हमारे हुक्म लाएंगे हम उसका हुक्म पूरा करेंगे इतना कहता हुआ जय श्री राम मैं निवेदन करूँगा हमारे बहुत ही आदरणीय श्रीमती किरण चांदला जी से वो भी इस सेवा कार्य को आगे बढ़ाने में हमारा अहम सहयोग करते हैं तो दो शब्द कहेंगे कि ये सेवा कार्य कैसे चलना जय श्री राम जी ਮੈਂ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹੈਗੀਆਂ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗਰੀਬ ਲੋੜਵੰਦ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਅਪਰਾਹਲਾ ਚੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਔਰ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਸਿਸਟਰ ਕਿਰਨ ਚਾਂਦਲਾ ਜੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਜੋਗ ਦੇ ਰਹੇ ਸਾਡੇ ਬਾਕੀ ਮੈਂਬਰ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ ਔਰ ਮੈਂ ਤੈ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹੈਗੀਆਂ ਔਰ ਬਾਕੀ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹਨੀ ਹੈਗੀਆਂ ਕਿ ਇਸ ਸੇਵਾ ਸਮਾਜ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜੋ ਤੇ ਵੱਧ ਛੜ ਕੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦਿਓ आ, तो सभी आए हुए सभी आए हुए सभी अतिथिगण और मेंबर सभी का विश्वास सेवा सोसाइटी की ओर से हार्दिक धन्यवाद इस सेवा कार्य से ज्यादा से ज्यादा परिवार जुड़े ताकि हम और भी इस सेवा को आगे बढ़ा सके धन्यवाद श्री राम विश्वास सेवा सोसाइटी वालों जो इस सेवा का प्रोजेक्ट चल रहा है बत्रा जी की अंथक मेहनत नाल ਬਤਰਾ ਜੀ ਹੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਬਤਰਾ ਜੀ ਦਾ ਇਸ ਕਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀਆਂ ਤੇ ਆਸ਼ ਕਰਦਾ ਕਿ ਬਤਰਾ ਜੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜ ਸਿਰਜ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਗੇ ਤਾਂ ਜੋ ਜਿਸ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਰੂਰਤ ਹੋਵੇ ਬਤਰਾ ਜੀ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰਨ ਤੇ ਬਤਰਾ ਜੀ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ ਜੈ ਸ਼ੀਰਮ ਸੱਜਣਾਂ ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨਗਰ ਦਾ ਸਵਰਥ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਸਰਵੀਆਂ ਖਾਲਫੇ ਨਗਰੀਆਂ ਤੇ ਤਾੜੀਆਂ ਸਰਕਾਰੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਵਾਸਤੇ ਪਰਤੀ ਸੀਨ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਧੰਨਵਾਦ